म्यांमार में भूकंप से भारी तबाही हुई है, जिसमें अब तक 694 लोगों की मौत हो चुकी है और 1670 लोग घायल हुए हैं। 28 मार्च को आए इस भूकंप की तीव्रता 7.7 थी, जिसके 12 मिनट बाद 6.4 तीव्रता का दूसरा झटका महसूस किया गया। भूकंप के झटके म्यांमार, थाईलैंड, चीन और भारत में भी महसूस किए गए। म्यांमार की सेना झुंटा ने वैश्विक समुदाय से मदद की अपील की है। राहत कार्यों के तहत सिंगापुर रेड क्रॉस ने म्यांमार और थाईलैंड के लिए $1,50,000 की सहायता देने की घोषणा की है। भारत ने भी म्यांमार को राहत सामग्री भेजी है, जिसमें कंबल, तिरपाल, भोजन पैकेट, स्वच्छता किट और मेडिकल टीम शामिल हैं। भारतीय वायुसेना का C-130 विमान राहत सामग्री लेकर रवाना हो चुका है। इस बीच पूर्व प्रधानमंत्री आंग सान सू की सुरक्षित हैं और नेपी ताव जेल में उन पर भूकंप का कोई प्रभाव नहीं पड़ा है। भारत सरकार ने म्यांमार में भारतीय नागरिकों के लिए इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर 9556954190 जारी किया है। लेटेस्ट न्यूज़ के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।